Hi Nishad. Hi Aditya, hi. Welcome to Sudeep Audio's channel. Thanks. Wanted to get you on the channel for a long time. Sorry for the delay. No, I've been actually absconding for quite some time. That's true. Too camera shy actually. That's true. And every time I see you, there's a new look. So maybe. It's thanks to my mother's genetics of hair, you know, where a baal is a lumba gilte rehta, so I keep right. Shaping up my hair. Correct. So, speaking of your mother, you are the son of the very versatile singer and legendary Sushma ji. Yeah. And also known as Purnima, for those who don't know. And your dad also was a sound engineer, I believe. Sound engineer, yes. And his name was? Harish Chandra. People knew him as Sonu. Okay. And we had a studio called Ferrographers in Colaba. Nice. And yeah. Nice. So, I think a part of my question is already covered. How did you get exposed to music? It's a very obvious thing. So, why music as a full time? Uske liye aap thoda bataiye ki. To hobby to chalo ho hi jati thi, but kaise aana option? Hua thodi journey ka. Matlab agar main shayad thoda kood matlab jiske बॉडी में ना रिदम है ना सुर है तो उसको कूड़ बोलते हैं. हाँ. तो अगर मैं कूड़ पैदा होता तो भी मुझे शायद म्यूजिक ही करना पड़ता. But luckily that didn't happen, man. So please tell us what happened. Actually, see, there are some stories that you know you hear, listen to from your mom and dad, parents, या grandparents बताते कि अरे तू छोटा था तो ऐसा हुआ. So actually मेरा जो connect है ना वो मुझे पता चला ऐसे मेरे मॉम ने भी बताया मेरे दादा ने भी बताया. So Dada was also sound engineer. He was the one who built our studio, Ferrographers in the. And his name was? Vishen Chandra. Everybody knew that place as Chandraji Studio. So a lot of prominent musicians of our classical industry, you know, I will not name them, and also of our Bollywood industry were introduced by my grandfather and father into the mainstream industry. So you know, so घर में हमारे जीवन में घर था बड़ा दादाजी का. और वहां पे एक कैबिनेट था क्योंकि दादाजी के घर पे महफिलें लगती रहती थी. बड़े बड़े नाम सिंगर्स आते थे म्यूजिशियंस आते थे यू नो. और तो दैट वाज अ माहौल दैट आई एक्चुअली ग्रू अप इन. एंड वहां पे एक कैबिनेट था और वो कैबिनेट में तबला हारमोनियम तानपुरा वो सब पड़ा था. और आई जस्ट स्टार्टेड टू यू नो होल्ड थिंग्स एंड स्टार्ट वॉकिंग सपोर्ट ले लेके. तो वो कैबिनेट का दरवाजा खुल गया और उसमें से तबले का जो बायां रहता ढग्गा वो ऐसे धड़ करके नीचे गिरा. सो माय फर्स्ट वर्ड्स माय मॉम सेज दैट यू एवर अटर्ड वर दादा. नाउ मैंने मामा माँ बोलना सीखा ना बाप. मेरे फर्स्ट वर्ड्स निकले दादा एंड आई शी लाइक वी डोंट नो तूने कहां से सीखा सुना कुछ नहीं पता. एंड दैट डे माई ग्रैंडफादर सेड इसको म्यूजिक ही कराना ये और कुछ नहीं करेगा. So, ये तो मतलब वैसा हो गया वो वैगनर देख के लोग बोलते हैं तू तो उबर ही बनेगा. हाँ वही हो गया. तो दैट वाज द सीन है. सो आई थिंक दैट वाज माय फर्स्ट स्टेप इनटू द म्यूजिक थिंग. एंड वहां से फिर माय दादा यू नो गॉट मी दी स्मॉल खिलौने के पहले वो तबला मिलते थे हारमोनियम वो अभी तक है मेरे पास पड़े. सो उस पे देन ही यूज्ड टू गिव मी टू प्ले. बोले नहीं इसको खिलौने नहीं इसको अब जो खिलौने मिलेंगे वो म्यूजिकली मिलेंगे. सो आई ग्रू अप एंड फिर यार वो एक शौक होता ना अभी ना. Many people don't know, but Ranjit Bhai, everybody knows him as Mr. Ranjit Barot. वो मेरे मामा लगते हैं. So, so my mom कभी rehearsals होती थी या कुछ. When I was very young, yeah. And I used to tag along with my mom to studios, 4D, Digital Domain, Radio Vani. I hope you remember those studios, yeah. Yes, it's brilliant places. So, my father's music... also recorded your mom. Of course, yeah. Of course, Andheri mein, I know that studio, Lalubhai Park, you know. You mentioned. So that musical environment was always there. So Dalde ke dabbe pe sticks leke copying Ranjit ji, you know, trying to play his grooves and kuch Ganpati sunte the to dhamka takara tak wo baj raha hai Dalde ke dabbe mein aur wo dadi aur nani ke wo chawal rakhne ke dabbo mein. And then 91, you know, we shifted to Lokhandwala kyunki industry kafi yahan pe aa gayi thi Andheri mein. So my journey actually formal training no began in 1991 when I was 10 years old. And I went jab sikhane ki matlab wo ek aaya ki isko sikhana music formal training. So my nani my mom and dad took me to Pandit Arvind Mulgaonkar ji kyunki Arvind ji mere nana se Banaras gharana sikhe hua hai.
सो माई नाना श्री भोला श्रेष्ठा एंड किशन महाराज जी वो बहुत गुरु भाई. सो बनारस घराना अरविंद जी ने मेरे नाना से सीखा था. तो दे ऑब्वियसली टुक मी टू अरविंद जी बिकॉज वो एक तालीम बनारस घराने की भी मुझे मिले. सो वहां से ट्रेनिंग शुरू हुई मेरी तबले की. देन अराउंड 94-95 आई स्टार्टेड लर्निंग पियानो एंड माई पियानो टीचर मोना फर्नांडिस एंड उसके अर्लियर निकोलिटा परेरा. सो निकोलिटा सजेस्टेड दैट यू नो पियानो के साथ ये तबला भी सीख रहा. आई वॉज वेरी फॉन्ड ऑफ प्लेइंग ड्रम्स मैन. आई जस्ट वॉन्टेड टू गेट माई हैंड्स ऑन द ड्रम्स एनी हाउ यू नो. सो शी सेड ओ देयर इज अ नाइस टीचर एड्रियन एंड वी आर टॉकिंग अबाउट एड्रियन डिसोजा ओके. So my dad took me to Adrian sir. I still don't address him as his first name. I call him Adrian sir because I guru hai. So I went to Adrian sir and I was in my 8th grade and I started learning and drums and piano and Trinity College happened and you know what, this one 16 years old and mera wo ek bolte hai na 16th birthday aa raha tha. So my dad said, तेरे को क्या करना है, तेरे को पार्टी देनी है फ्रेंड्स को और डू यू वॉन्ट अ कीबोर्ड सिंथेसाइजर कीबोर्ड फॉर योरसेल्फ. तो मैं तो बोला भाड़ में क्या पार्टी, मेरे को कीबोर्ड चाहिए. यू नो सो दैट वाज लाइक अ टेस्ट. ये नहीं कि तू बड़े बाप आपका बेटा है तेरे को सब थाली में मिलेगा. सो आई हैड टू वर्क फॉर इट बॉस. आई हैड टू वर्क फॉर इट. आई हैड टू यू नो रियली अर्न माई वे अप इन लाइफ. एंड सो आई गॉट द कीबोर्ड, ऑफकोर्स आई गॉट द पार्टी एज वेल. बट वो टेस्ट होता है ना एक. And I remember, I think that keyboard came from your dad's place. That was a Yamaha PSR 630. So on that keyboard, Aditya, I learned how to program because it had a small sequencer. And I learned what quantize is all about, what accompaniment is all about and all those things. So gradually, my introduction towards production start ho gaya. But that seekhna was on your own, right? Because tabhi na was on your internet own. Tha, kuch na YouTube, kuch nahi. So these guys today have it very easy. That's we true. Had to actually go to a teacher to learn, which was fantastic. Because you had a teacher to tell you what's wrong and what's right. Correct. So you never, Nishad, you never thought of giving singing a shot because... No man, I can't. No? Are, nahi, nahi, I can't sing to save my life. Yeah. ने वो ट्राई भी नहीं करा कोई क्लास में डाल के कि चल सीख. मैंने एक्चुअली सीखा सिंगिंग बहुत लेटर, वो दो तीन साल यू नो मॉम्स लाइक यू हैव टू लर्न लिटिल इंडियन क्लासिकल टू नो व्हाट दिस होल थिंग इज ऑल अबाउट यू नो. तो इंडियन क्लासिकल सीखने के लिए मैं सूर्यो दास से सीखा. सूर्यो भट्टाचार्य, ही इज बबलू दास नेफ्यू एंड या सो उनसे और अजय चक्रवर्ती जी के स्टूडेंट हैं. सो बस सूर्यो दास ने दो तीन साल से साल में सीखा उनसे इंडियन क्लासिकल. दैट वॉज द ओनली सिंगिंग आई डिड. बाकी सिंगिंग ओके यार, यू नीड टू टीच योर सिंगर टू सिंग वट एवर सॉन्ग दैट यू कम्पोज और वट एवर पार्ट दैट यू कम्पोज. उसके अलावा मेरा कोई सिंगिंग में ऐसा नहीं है बाबा. आई कांट सिंग टू सेव माई लाइफ मैन. पर कभी भी व्हाइल ग्रोइंग अप, ठीक है ये तो चलो बहुत बच्चे यू नो टिल देयर इन द 10th स्टैंडर्ड और 12th स्टैंडर्ड थोड़ा यू नो हॉबी क्लास कर लेते हैं एंड फिर बोलते हैं मुझे डॉक्टर इंजीनियर या सम अदर प्रोफेशन में करना है, ये मैं सैटरडे संडे इवनिंग के लिए ठीक है. तो कभी ऐसा एक्स्ट्रा करिकुलर तो ऐसा कभी थॉट आया कि चलो दादाजी ने तो बोला है कि बनो लेकिन मुझे यार इसमें ज्यादा इंटरेस्ट है, मुझे क्रिकेट में ज्यादा इंटरेस्ट है, ऐसे कभी नहीं? नहीं थॉट्स कभी नहीं. दिस इज ऑल दैट आई न्यू, दिस इज ऑल दैट आई हैव. And you were happy also? This is all, absolutely. मतलब कभी भी ये नहीं लगा कि जबरदस्ती मेरे पे थोपा जा रहा है? नहीं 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 बिल्कुल भी नहीं. This is जमा पूंजी यार, बहुत कुछ बनाई है लाइफ में, सब कुछ God has been very kind, providence has been kind. But this is something that is only mine. This is something that is only mine. This is all I have. इसके अलावा मुझे कुछ नहीं मालूम. Yes, मेरा GK होएगा, IQ होएगा, I know about. But this is all that I have for me. This is all, this is it. So, you know, 99, then after a point of time, my mom was recording in 4D and she met Taufik bhai there. They bumped into each other and unhone aisi baat baat mein bola, are, you know, mera beta bhi seekh raha hai. So Taufik bhai said, are, why don't you send him across? So 99, 2000, early 2000, I went to meet Taufik bhai at 4D's, for 4D, okay? Worldly man. And lucky me, Taufik bhai had just started working on Ridhun,
that album, if you remember, Ridhun. What an album, man. I saw the whole making of Ridhun from scratch. Can you beat this? I am one of those very, very lucky few. और मैं जिस दिन गया उस दिन अब्बा जी का वो ट्रैक चल रहा था वो वाला तानर दे रे नारे दानर दे रे पांच मात्रे का सो तौफीक भाई सेड ये कितने मात्रे तुमको पता है तो आई सेड यस तौफीक भाई 5/4 है सो वो वेरी गुड सो यू नो यू आर अवेयर ऑफ ऑल दिस थिंग्स आई सेड यस तो दैट मीटिंग ऑफ तौफीक भाई असिस्टिंग हिम लर्निंग फ्रॉम हिम यू नो बीइंग विद हिम 28 आवर्स अ डे Yeah, totally. That taught me a lot because मैंने कुछ टाइम तक तो सिर्फ उनका सामान उठाया उनके कंप्यूटर यू नो वो टाइम पे तो कंप्यूटर मतलब क्या वो एनसोनिक का वो भारी वैसा लास्ट था वो कॉफिन वाला कीबोर्ड था भारी मतलब वो उसके लिए अलग टैक्सी लेना पड़ता था अलग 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 टोटली मैन टोटली हिज सीक्वेंसर्स एंड एवरीथिंग हिज सैम्पलर्स उनका पर्कशन उतना अलग और वो बिस्तर के जितना बड़ा एक उनका स्टैंड का बॉक्स था यार जिसमें सब स्टैंड रहते थे So, मैं वो there was another student at that time, Nikhil करके. So, I think we were the only two students of Tawfiq bhai. So, you like the perhaps the first student of Tawfiq bhai. First student, yeah. कोई और था ही नहीं रे. कोई और नहीं था. तो सीखा ना कहाँ? Like you said, studio में तो you went and heard, but सीखने का कैसे शुरू हुआ? नहीं, वहीं पे. Tawfiq bhai को देख के जितना हमने सीखा है ना. आज का कोई लड़का नहीं कर सकता जो हमने सीखा ना दैट इज व्हाट एक्चुअली मेड अस व्हाट वी आर टुडे आदित्य वेरी फ्रैंकली इफ वी गॉट स्टक समवेयर वी वुड आस्क तौफीक भाई क्या तो तौफीक भाई कभी आते जाते कभी शोज में उनके साथ हम लोग कोल्हापुर बैंगलोर दिल्ली जा रहे हैं तो प्लेन में सिखा रहे हैं या शो के बाद चलो यू नो दैट टाइम श्रीधर भाई भी बहुत ट्रैवल करते थे तो पोस्ट द गिग श्रीधर भाई के साथ बैठ के ओवर अ ड्रिंक और समथिंग तो श्रीधर भाई इज गिविंग अस ट्यूशंस एंड teaching us things ki acha aisa hai aisa to all those karnataka konak calls and all of those things we learnt it like this yaar acha aisa nahi ke monday wednesday friday the ghar pe jaake nahi yaar wo ek discipline sahi hai but ye jo ek oneness hota hai na guru ke sath this is something which nobody can you know experience yaar. and we were very lucky to have experienced this oneness with the guru ki aap unke sath unke hotel room mein baithe ho मतलब आप उनका कपड़ा रेडी कर रहे हो एंड ही इज गोइंग टू गो एंड वो बात कर रहे तेरे को पता है ये कैसा होता है अभी मैं तेरे को सुनाता हूँ दिस इज इंटरेक्शन दिस इज हाउ यू लर्न नो दिस इज हाउ यू लर्न हाँ फिर वो इंटरप्रेट करके दिखाते थे अभी बोले तुम लोग देखो अभी इसको दरभुका में भी कर सकते हो इसको इसमें भी कर सकते हो एंड मीटिंग तौफीक भाई ना वॉज लाइक एन ऑर्गेजम फॉर मी फ्रेंकली बिकॉज मुझे तब तक पता नहीं था कि दुनिया में इतने सारे और rhythmic instruments exist करते हैं and that just exploded my creativity you know like बोला बस अब मेरे को कुछ नहीं करना है I went back home and I said मुझे college नहीं जाने का and I had just joined college है मतलब एक साल मैंने बोला मेरे को सिर्फ देखना है college कैसा है and my mom dad said ठीक है मत जा what do you want to do I said, this is it this is what I want to do now तो ठीक है बोले ठीक है don't do college quit So this is the kind of support I had from my family. So I quit college and I was like, that's it. This is it. This is what I want to do. But uske baad na Aditya, I gave all my whole life to it. There was a point, I'm not exaggerating, where I was practicing almost 11 hours a day. Like, of course, not at a stretch. But break mein, but mera 10 se 11 ghanta wo mera music ko jata hi tha. Riyaz to kya practice karte the for the... Like percussions ho gaya. Piano because I was also learning piano so do your exercises on piano then aap programming kar rahe ho so I still had that PSR so trying to figure out different ways of you know ki acha ye gana agar hai bollywood mein chal raha hai to is gaane ko main kaise arrange karunga ya kuch classical piece hai to main usko kaise ye naya raag maine suna hai to is raag ko main kya piece bana sakta hu you know orchestrate kar to all of these things this was a way of practicing And what kind of music were you listening to in your childhood and all these years? Anything that I could get my hands on. Achha. Of course, we had the stalwarts that we were listening to. Okay. You know, the first musician that I was exposed to ever was, Zakir Bhai, of course. Mm. I think that was the first musician ever that I was exposed to, Zakir Bhai.
ओके, बट मम्मी के गाने एंड ये सब बजाना ये सब नहीं होता साथ में? हाँ वो सब होता था, बट ज्यादातर ना फिर घर में जब माय मॉम एंड डैड हैड अ सेपरेट हाउस आल्सो ना, ओके तो वो महफिलें लगती थी यार। तो अभी मोस्ट ऑफ दिस सिंगर्स लाइक कविता जी एंड साधना जी एंड ऑफ कोर्स सुरेश जी, एंड अभी मैं उनको अंकल आंटी करके एड्रेस करता हूँ यार, करेक्ट बिकॉज यू नो सो ये लोग सब लोग का आना जाना, महफिलें हो रही हैं, कुछ अच्छी चीजें बज रही हैं, कुछ अच्छी चीजें हो रही हैं, तो कभी सो साथ आई में वाज बजाते एक्सपोज्ड। थे? Were you अरे playing? नहीं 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 यार, उतनी अपनी हैसियत ही नहीं थी। माय मॉम वुड नेवर लेट मी डू दैट, पहले सीख लो, शी लाइक समझ लो पहले क्या है। शी लाइक नहीं अभी तुम्हारी वो नहीं, अभी तुम सीखो पहले, समझ लो क्या है, उसके बाद जब वक्त आएगा तुम अपने आप बड़े हो गए। तो ऐसे ओके करेक्ट। तो वो बेसिकली ये नहीं है कि मेरा लड़का है तो इसको भी जबरदस्ती बिठा अरे दिया। नहीं, बिल्कुल नहीं। आई वाज 19 व्हेन आई जॉइन टॉफिक भाई ना, तो व्हेन आई वाज 18 और समथिंग जब लाइसेंस मिला तो गाड़ी मिल गई थी मेरे को, बट टॉफिक भाई को जब ज्वाइन किया तो गाड़ी की चाबी वापस ले ली गई थी। बोला अब जाओ, जैसे बाकी के लड़के जाते हैं ना वैसे तुम अभी स्ट्रगल करो। तो हम लोग रिक्शा बस ट्रेन व्हाटएवर, टॉफिक भाई के घर पे, घर से सामान लेके जो स्टूडियो में जाना है, रात भर वहीं पे बैठे हैं। टैक्सी में सामान घर छोड़ते थे तौफिक भाई के, या अगर स्टूडियो में अगले दिन वहीं पे काम है तो वहीं लगा रहता था, हम लोग निकल के रात को आते थे। तो कितनी बार तो तौफिक भाई बोला अरे बच्चे लोग लेट हो गए, लो टैक्सी का पैसा लो, तो टैक्सी का पैसा तौफिक भाई देते थे। अच्छा सो एंड देन यू नो क्या हुआ ना कि अंतरध्वनि एक फिल्म थी ओके व्हिच तौफिक भाई वाज डूइंग, एंड मैं तब तक सीख गया था कि बैकग्राउंड स्कोरिंग कैसे किया किया जाता है, यू नो। सो आई स्टिल हैड दैट PSR 630। सो आई आस्क तौफिक भाई कि तौफिक भाई मैं सीख तो गया हूँ, मतलब लिखना कैसा, पहले क्यू शीट लिखते थे ना, फर्स्ट बार टू 14th बार ये हो रहा है उस सीन में, फिर 15th बार से 20th बार तक ये होएगा, तो दैट्स हाउ द क्यू शीट वॉज रिटन। तो मैंने तौफिक भाई को बोला मैं एक दो सीन ट्राई करूँ क्या तौफिक भाई, तो बोले ऑफकोर्स करो तुम। तो वो PSR 630 पे यू वोंट बिलीव आई प्रोग्राम अ फिल्म स्कोर, मतलब वाह सीन मैंने प्रोग्राम किया, तो अरे अच्छा लग रहा है इसको रखो, तो वो अच्छा लगा तो उन्होंने मुझे दूसरा भी फिर सीन दिया। अब यू वोंट बिलीव वो दूसरा सीन वाज इन 7/8 एंड दिस गॉडडैम कीबोर्ड वुड गिव यू 2/4, 3/4, 4/4, दैट्स इट। ओके तो अब 7/8 मतलब 4 बीट्स ऑफ द फर्स्ट बार, या 3 बीट्स ऑफ द नेक्स्ट बार, करेक्ट, एंड द फोर्थ बीट बिकम्स माय फर्स्ट बीट ऑफ द सेकंड बार। राइट। तो मैंने वैसा प्रोग्रामिंग किया है। ओहो सो नाउ इफ यू गिव मी सम चीप एस मशीन आल्सो इज वेयर आई कैन, मैं काम कर सकता हूं। राइट राइट इट्स नॉट दैट यार वो नहीं है तो मैं नहीं कर पाऊंगा, नहीं मैन। सो वी लर्न समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट व्हिच इज द मैन बिहाइंड मशीन, इट्स ऑलवेज द मैन बिहाइंड द मशीन मैन। करेक्ट। सो इट्स नॉट के जस्ट बिकॉज मैंने ट्रिनिटी का Grade 5 Grade 7 तक कर लिया है तो मुझे सब कुछ आता है। बेसिक थियोरी प्रैक्टिकल नॉलेज इज गुड टू ऑलवेज लर्न ऑल दीज थिंग्स, but yaar I'll tell you something, when you go and actually attach yourself to someone, you know, be it Rajit bhai, be it Taufik bhai, be it anybody, you know, wahan pe jo on the floor experience milta hai na, it's like somebody who learns a direction or screenplay writing from FTI and comes aur kisi ko assist karta, to floor pe seekhta hai na ki mere ko actually kaam kya karna hai, it's the same thing yaar. ye jo nishad tumhari learning hui to एज अ 19-20 ईयर ओल्ड किड, वो थोड़ा एक टीन्स का अभी भी वो तो रहता ही अंदर, अरे बहुत था यार, तो वो जो एनर्जी रहती है एक्सेस, तो अभी अपने को प्रोफेशनलिज्म, बिकॉज यू आर एक्सपोज टू अ स्टूडियो, आपको पता है कि जब रिकॉर्ड इज साइलेंस बोले तो चुप बैठना है, चुप बैठना है, लेकिन वो कीड़ा फिर भी रहता है थोड़ा बहुत, तो ऐसा कुछ डांट पड़ी है रिकॉर्डिंग में कि ऐसा नहीं वैसा मेरे नहीं? को नहीं, तौफिक भाई ने मुझे कभी नहीं डांटा, कभी ना। आई थिंक तौफिक भाई स्टिल लव्स मी लाइक अ सन है, एंड आई वाज आई थिंक ऑलवेज हिज फेवरेट। सो बट एक बार उन्होंने सिर्फ बोला था, एक बार आई रिमेम्बर वी वर रिकॉर्डिंग फॉर साजिद वाजिद, दिस वाज मच लेटर हां, और यार एक पार्ट है ना मुझसे बज नहीं रहा था यार, तो वो सिर्फ ऐसे टॉक बैक पे बोले क्या बात है निशाद, आज करना है डब या किसी दिन और करे, मेरी फट गई यार। बोला नहीं तौफिक भाई अब भी आएगा, और वो फिर लकीली बच गया। दैट वाज द ओनली टाइम ही एवर सेड एनीथिंग टू मी, दैट वाज इट। निशाद जैसे आप तो चलो एक स्टूडियो एनवायरनमेंट में भी आपने देखा है बचपन से, यू सीन दीज महफिल्स, यू सीन हाउ पीपल एंड ऑडियंस आल्सो बिहेव्स, एग्जैक्टली, तो ये सब एक्सपोजर बहुत बहुत आई वुड से इज इनवैल्यूएबल।
वेरी वेरी इट्स द सेम एज बीन द स्टोरी विद मी. बट जब आप एक छोटे शहर का जो या कहीं का भी जिसको इस लाइन में आना है, सो दीज वीडियोज आर मेड टू हेल्प देम अंडरस्टैंड इवन स्मॉल एटिकेट्स. तो आप क्या कहेंगे कि जो यंग बॉयज एंड गर्ल्स जो आते हैं इस लाइन में, उनको क्या छोटी मोटी चीजों का ध्यान रखना चाहिए व्हेन दे आर सिटिंग इन अ स्टूडियो एंड लर्निंग एंड ऑब्जर्विंग फ्रॉम देयर गुरु और कुड बी गुरु? यू एक्चुअली आंसर द क्वेश्चन आदित्य. लर्न एंड ऑब्जर्व. कीप क्वाइट. लर्न एंड ऑब्जर्व. जस्ट लर्न एंड ऑब्जर्व टिल यू नो दैट यू कैन ओपन योर माउथ. और जिस दिन आप मुंह खोलो तो आपको मालूम है कि सही बोल रहा हूँ. तब तक चुप बैठो और सीखो. पर सर ऐसा क्यों बजा सर वो 4 5 5 4 7 सर क्या ऐसा? दैट इज समथिंग यू नीड टू क्वेश्चन यार. वो क्वेश्चनिंग नेवर हैज टू स्टॉप यार. करेक्ट. बट दैट शुड बी एट आल्सो एट प्रॉपर टाइम ना. इट प्रॉपर टाइम. मतलब आपका काम हो गया. जैसे हम लोग भी पूछते थे आज कुछ नया तौफीक भाई ने बजाया तो हम लोग क्या उधर ही घुस के नहीं तौफीक भाई ये क्या ऐसा? नहीं नहीं यार, वी यूज्ड टू वेट फॉर द राइट टाइम फॉर द राइट मोमेंट व्हेन तौफीक भाई इज लिटिल रिलैक्स्ड. या हम साथ में अकेले वापस साथ में तौफीक भाई के साथ घर आ रहे हैं कुछ सामान निकाल के रो. तो पूछे तौफीक भाई वो क्या था वो कहते. तो तौफीक भाई समझाते थे. ये नहीं कि आपने बजाया हम लोग घुस गए सीधा डबिंग रूम में तौफीक भाई ये कैसे बजाया आपने अब भी सिखाइए. वो एकदम गलत है. यू हैव टू वेट फॉर द राइट मोमेंट. उतनी तमीज तो रखो. और आई थिंक यू नो आदित्य ये तमीज आपको कोई सिखा नहीं सकता यार. ये आप में या तो है या तो नहीं है. ये इफैक्ट है. ये मेरे को तौफीक भाई से ही सीखने मिली है. ये तमीज या तो आप में होती है या नहीं. और उठने गाने बजाने की भी एक तमीज होती है. ये मॉम के खान साहब ने सिखाई है मुझे. वो बोलते बेटा एक तमीज होती है और एक गाने बजाने की भी तमीज होती है. तो वो गाने बजाने की तमीज तो फिर आपको किसी के साथ उठ बैठ करके ही सीखने मिलेगी. राइट. एंड दैट नीड्स टाइम. दैट नीड्स टाइम एंड दैट नीड्स गाइडेंस. यू नीड टू गो एंड लर्न फ्रॉम समबडी. YouTube cannot be your teacher. A masterclass over online thing. Oh yes, it helps. Main ye nahi bol raha hu, it's not important. But you need to go and learn from a teacher. You need to spend time with your teacher. You know, like we did. तो आपका जो जर्नी रहा उसके बाद आपने किन फिल्म्स में काम किया और आपने क्या उसका क्या रोल था आपका उसमें? Oh my god. Films, my god. Any that you can remember? लास्ट अभी लास्ट कपल ऑफ इयर्स इफ यू टॉक रईस बैकग्राउंड विद राम संपत. संजू का गाना किया बढ़िया बढ़िया. एंड आई डिड दिस सिक्स पैक बैंड फॉर यशराज. द होल प्रोडक्शन वाज डन बाय मी व्हिच वन द ग्लास लायन एट द कैन फिल्म फेस्टिवल. एंड बालाजी का एक ट्रेंडिंग नंबर वन शो था बॉस. दैट आई डिड द होल BGM. सो एक्सपीरियंसेस तो इट्स नॉट जस्ट पर्कशन दैट यू आर इन. No, I program the whole thing. I am a producer. I produce, I arrange, I compose. Percussions is like, wo meri ek neev hai yaar. That is my base. That is my first love. Rhythm is my first love. Yaar. तो जब आप तौफीक भाई के साथ कितने साल आपने काम किया या अभी भी करते हैं? अरे तौफीक भाई तो अभी भी बुलाएं तो मैं जाऊं. बट अभी इनको लगता है कि बहुत ज्यादा बिजी हो गया है. So after point of time, I think he just stopped calling me and. So, but Taufik bhai ke saath, of course, casual, like, hello, hi, baat hoti rehti hai. But you know what? There was this film called Tum Bin, Part 1. Salim bhai and Suleiman bhai were programming the song. And Taufik bhai had gone to play percussions. So, unhone mere haath mein percussions thama de, bole, chal, tu mere saath baja. And that was my first experience in front of the mic, recording for such a big film in front of, you know, big artists. And I was like, "Arey yaar, but baj gaya, baj gaya." And Taufik bhai said, "Nahi, abhi achcha hai, tu achcha baja raha hai, I think you should start playing with me in the studio." So that was my exposure to recording, you know. And then this Agnivarsha thing happened. Then Taufik bhai started making me do jingles. I'll tell you one very interesting incident, yaar. This is worth listening to. Jukku bhai, we all know Jukku bhai, Raja Dholak, is such a brilliant guy. So ek time pe Jukku bhai was the jingle king, you know, and. तो आई मीन तौफीक भाई के साथ तो उनके जिंगल्स में जाना होता ही था. एंड ही न्यू कि हु आई वाज एंड अच्छा तौफीक से सीख रहा है एंड ऑल ऑफ दोस थिंग्स. तो एक दिन जुगू भाई का फोन आया तौफीक भाई को कि तौफीक यार मेरा एक जिंगल है ऐसा वैसा. बोले यार मैं तो बिजी हूँ अभी इसमें. तो बोले यार तो अभी कौन करेगा? तो बोले काम करता हूँ मैं निषाद को भेजता हूँ वो कर देगा. सो दैट वॉज द लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस ही गेन्ड. आई एंड आई वेंट. तो
मैं अपना कीबोर्ड और परकशन लेके गया, एंड दैट वाज अ मैगी मैगी जिंगल, आई स्टिल रिमेंबर. एंड वो अच्छा हो गया यार, एंड यू नो ही कॉल्ड तौफीक भाई, ने सेड यार तौफीक तूने तो मतलब तेरा रिप्लेसमेंट दे दिया मेरे को, अभी तेरे को मैं. And Tawfiq bhai was like so happy. He called me home and he's like, "Was superb, Nishad. I think you know you're set. You should do more independent work now." And us time se, maine almost Aditya, you won't believe, 1.5 years tak Jugu bhai ke liye, main hafte mein 2 or 3 times wo famous ki building mein rehta hi tha, doing jingles for Jugu bhai. And at that time, I'm talking about 2002-2003. He used to pay me 20 grand for one jingle. Which was big money, boss. For our bahut paisa yaar. Bhai, 20, 21, 22 year old, that was big money. Aur tu samajhna yaar, din mein agar main ek do jingle kar raha hu aur wo hafte mein mere ko 2 times bula rahe hai, I was making some serious money at that time. To wahan se wo silsila shuru hua gear kharidne ka, buying the Roland 760, then the Ultra 640 EMU ka. You know, all these machines then started happening, then computer aaya, to you know, to isse mera wo help hua mujhe ye sab karne mein. To basically wo paise ko aapne apne profession mein hi invest kiya. Exactly. Aur uske pehle BMW lene mein nahi waste kiya. Nahin yaar, BMW is not a symbol of your success, no? To aaj hum log kuch bhi gaadi chala rahe, Mercedes chala rahe wo, but wo 20 saal ke baad bhai, paisa kamaya 20 saal ke baad humne socha ki yaar chalo yaar, अच्छा म्यूजिक रूम है, मशीन्स खरीदा है, अभी थोड़ी सी औकात दी है ऊपर वाले ने, उसके आशीर्वाद से, गुरुओं का आशीर्वाद रहा है, तो अभी जाके हम सोचते हैं कि यार चल एक आध कोई अच्छा लग्जूरियस गाड़ी लेते हैं, ओके कि लेट्स वी आल्सो शुड एक्सपीरियंस दैट, बट नॉट देन यार, वो हमारे दिमाग में तो वो, आई एम श्योर यू आस्क एनी ऑफ यू नो गुलराज, दर्शन, एनीबॉडी, हमने कभी सोचा नहीं कि हमको यार अभी मर्सिडीज लेनी है और या कुछ लेना है, या our whole aim was ab next kya karna hai music mein, how do I enhance this. Post that you started doing work independently, right? Jab independently Tawfiq bhai ne bola ki now you are ready, yeah and toh then he kin ke sath kaam kiya, aur Sajid Wajid and Pritam predominantly I worked, okay, unke sath massive films with Pritam and Sajid Wajid as a percussion for songs, as a percussion player, and Sajid Wajid and Pritam to bahut kaam kiya. तो उसके साथ साथ फिर मुझे प्रोग्रामिंग के फिर ऑफर्स आने लगे, सो आई स्टार्टेड डूइंग सॉन्ग्स, आई स्टार्टेड डूइंग प्रोग्रामिंग फॉर साजिद वाजिद, देन प्रीतम के लिए थोड़ा बहुत करने लगा, यू नो, एंड देन जिंगल्स चल रहे थे तो इंडिपेंडेंट जिंगल्स हुए, देन टेलीविजन कुछ हुआ, सो इंडिपेंडेंट वर्क ऐसे मुझे बहुत मिलने लग गया. एनी लर्निंग्स दैट यू कैन शेयर इन द सेंस के एवरी कंपोजर हैज हिज ओन अप्रोच, तो व्हेन यू वर्क एज अ म्यूजिक प्रोड्यूसर विद देम, how do you kind of, you know, adjust yourself to their music or their attitude? aap kaise apne aap ko dhalte ho usme yaar? ye to yahan to again wahi hai, yahan to aapko ye art aata hai ya nahi aata hai, ye this is something yaar nobody can teach you Aditya, because to understand somebody's perspective, ye kya bolna cha raha hai aur main kya deliver kar raha hu, this is something either you have it or you don't. So wo nahi ho sakta na ki nahi yaar mujhe to yahi karna, nahi yaar, he's called you to do his song, uska ek dimag mein kuch hai gana jo usne director producer se pass karwa liya hai, to tu apna shanpati kyu ghusa raha hai, you know, you do what he wants you to do, so you have to be flexible, you have absolutely, if a musician is not flexible, he can never be an artist. He can never learn. क्या बेकार गाना है, क्या बकवास नहीं यार, क्योंकि हमारे गाने के बारे में भी तो कोई बोलेगा ना क्या फालतू गाना, आज तुम एक गाना रिलीज करते हो 1 lakh अगर तुमको लाइक्स मिलता है तो उधर 1000 डिसलाइक्स भी तो आता है ना, सो वी हैव टू बी दैट यार, यू कैनॉट, आर्ट इज नॉट गुड और बैड, इज जस्ट आर्ट यार, इट्स माई परसेप्शन, इट्स योर परसेप्शन, इज वो सामने वाले का नजरिया क्या, आर्ट इज आर्ट यार, हाउ कैन आर्ट बी गुड और बैड, फॉर मी आर्ट इज आर्ट. Any music is not good or bad. Yaar, ek time tha when I was doing Bhojpuri songs for DC. I even did guitar beats for Venus. You know, Octopad. So that's my art. Wo hai, main kaam hai mera, music hai na. Mere ko bol nahi raha na, ye le kapda hai market mein bech kya. Wo mere ko music kar raha hai. So I'm doing my music. I'm in that environment and it's my happy space. Yeah, I get to learn something new.
तो निशाद, इन द नेक्स्ट पार्ट वील टॉक अबाउट हाउ डिफिकल्ट इट इज अ जर्नी फॉर somebody to be a son of a well-known parents, and yeah, and also in today's times how it's people are getting it easy, but how they can improve their music. Correct. तो इसकी discussion हम लोग अगले part में करेंगे. Fantastic. Sure. Yeah. Cool.